हेलो बच्चों, तो चलिए आज हम जंगली जानवरों का नाम हिंदी और अंग्रेजी में सीखते हैं। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। E L E P H A N T एलिफेंट। एलिफेंट मीन्स हाथी। D डबल E R डियर। डियर मीन्स हिरन। डियर मीन्स K A N G A R डबल O कंगारू। कंगारू मीन्स कंगारू। T I G E R टाइगर। टाइगर मीन्स बाघ। टाइगर मीन्स L I O N लायन। लायन मीन्स शेर। लायन मीन्स H Y E N A हाइना। हाइना मीन्स लकड़बग्घा। B E A R बियर। बियर मीन्स भालू। J A C K A L जेकल। जेकल मीन्स सियार। G I R A डबल F E जिराफ। जिराफ मीन्स जिराफ। C A M E L केमल। केमल मीन्स ऊंट। F O X फॉक्स। फॉक्स मीन्स लोमड़ी। फॉक्स मीन्स A N T E L O P E एंटीलोप। एंटीलोप मीन्स बारहसिंघा। R H I N O C E R O S राइनोसोरस। राइनोसोरस मीन्स गंदा। W O L F उल्फ। उल्फ मीन्स भेड़िया। उल्फ मीन्स H I डबल P O P O T A M U S हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस मीन्स दलियारी घोड़ा। जय